एक समय की बात है, एक रहस्यमयी घाटी में जो ऊंचे पहाड़ों से घिरी हुई थी। गुल और बुलबुल नामक दो दोस्त रहते थे। गुल एक नाजुक जंगली फूल थी जिसकी पंखुड़ियां नर्म और रंग बिरंगी थी और वह सूर्योदय के हर रंग में खिलती थी। वह एक सन्नाटे वाली घास के मैदान में उगती थी जहां हवा में शहद की महक और धरती में प्राचीन रहस्यों का गूंज था। बुलबुल दूसरी तरफ, बुलबुल एक चंचल चिड़िया थी जिसका गान इतना मधुर था कि वह पेड़ों के बीच उड़ती और उसकी पंखें पॉलिश किए गए रत्नों की तरह चमकती थी। उसे यह अद्भुत शक्ति थी कि वह ऐसे गीत गाती थी जो आकाश में टिमटिमाते सितारों को भी अपनी ओर खींच लेते थे। गुल और बुलबुल की दोस्ती अटूट थी। वे एक दूसरे के संग हमेशा नई नई बातें करती और अपनी दुनिया के हर कोने को खोजती। गुल अपनी नाजुक पंखुड़ियों के साथ धीरे धीरे हवा में झूलती और बुलबुल उसके पास बैठकर अपनी मधुर आवाज में गीत गाती। दोनों का जीवन एक सुंदर और शांतिपूर्ण संगम था। गुल और बुलबुल एक दूसरे से कभी अलग नहीं होते थे। हर सुबह गुल अपनी पंखुड़ियां सूर्य का स्वागत करने के लिए खोलती थी, जबकि बुलबुल उसके डंठल पर बैठकर वह मधुर गीत गाती थी जिससे हवा नृत्य करने लगती। वे अपने अनुभवों, हंसी और सपनों को साझा करती और एक दूसरे को बिना बोले समझती। गुल हल्के से हवा में लहराती और बुलबुल उसके आसपास उड़ती। उनकी दोस्ती अनकही लेकिन गहरी थी। गुल और बुलबुल की दोस्ती में एक विशेष तरह की मौन समझ थी जो शब्दों से कहीं अधिक गहरी थी। वे एक दूसरे की हर अदा, हर भावनाओं को बिना कहे महसूस करती। गुल जब सूर्योदय के साथ खिलती तो उसकी पंखुड़ियां जैसे आकाश के रंगों में रचती और बुलबुल की आवाज उससे मिलकर एक सजीव संगीत में बदल जाती। उनके बीच का हर पल जैसे एक अद्भुत कविता बन जाता था जो जीवन के सबसे सुंदर पल की तरह बहता रहता। एक शाम जब आकाश को बैंगनी और सुनहरे रंगों में रंगा गया था, एक बूढ़ा यात्री घाटी में आया। उसकी आंखों में थकान थी, उसके कपड़े पुराने थे और उसका दिल अनगिनत यात्राओं के बोझ से भारी था। वह उस मैदान के पास रुका। उसकी नजरें गुल और बुलबुल पर ठहर गईं, जो उनकी शांतिपूर्ण सुंदरता में मंत्रमुग्ध हो गए। यात्री, जो प्रकृति की शक्ति को जानता था, ने एक प्रसिद्ध पेड़ के बारे में सुना था जो पहाड़ों की गहराइयों में स्थित था। वह पेड़ जो दिल की गहरी इच्छाओं को पूरा कर सकता था। कहा जाता था कि उस पेड़ को एक शुद्ध आत्मा और एक सामंजस्यपूर्ण बंधन की आवश्यकता थी ताकि उसकी जादुई शक्ति को जागृत किया जा सके। यात्री ने गहरी सांस ली और अपनी थकी हुई आंखों से गुल और बुलबुल की सुंदरता को देखा। यह दृश्य उस शांति और संतुलन की याद दिला रहा था जिसे उसने जीवन में बहुत समय पहले महसूस किया था। गुल की नाजुक पंखुड़ियां और बुलबुल का मधुर गीत जैसे इस घाटी के सबसे बड़े रहस्य को छुपाए हुए थे। उसकी समझ में आ गया कि शायद वह सही जगह पर आया है। वह जानता था कि वह पेड़ जिसके बारे में उसने सुना था वही शक्ति रखता था जो इस संकट को हल कर सकती थी। यात्री ने धीरे से अपने कदम बढ़ाए और गुल और बुलबुल के पास पहुंचा। उसकी आंखों में एक अजीब सी उम्मीद थी और उसकी आवाज में एक गहरी, अनुभव से भरी दया थी। उसने कहा, प्रिय फूल और प्यारी चिड़िया, मैं लंबे समय से इस घाटी में एक रहस्यमयी पेड़ की तलाश में हूँ। मुझे बताया गया है कि वह पेड़ जो पहाड़ों के गहरे कोनों में है, केवल एक शुद्ध आत्मा और सामंजस्यपूर्ण बंधन की उपस्थिति में ही अपनी जादुई शक्ति को प्रकट करता है। यात्री ने गुल और बुलबुल को इस पेड़ और उसकी रहस्यमयी शक्तियों के बारे में बताया। गुल, जो हमेशा जिज्ञासु रहती थी, उसके अंदर एक उम्मीद की किरण जल उठी। क्या यह पेड़ हमें और भी बेहतर बना सकता है? क्या यह हमें और करीब ला सकता है और हमारे चारों ओर की दुनिया को बदल सकता है? उसने सोचा। बुलबुल, जो हमेशा सतर्क रहती थी, थोड़ा झिझकी, लेकिन अगर यह हमें ऐसे बदल दे जैसे हम अनुमान भी नहीं कर सकते। कभी कभी किसी क्षण की सुंदरता उसके अधूरेपन में होती है, उसने कहा। गुल और बुलबुल ने एक दूसरे की ओर देखा और कुछ पल के लिए शांत हो गए। फिर जैसे किसी आंतरिक समझ से गुल ने अपनी पंखुड़ियां हल्के से हिलाई और बुलबुल ने अपनी मधुर आवाज में गीत गाना शुरू किया। उनकी दोस्ती और सामंजस्य की शक्ति जो वर्षों से एक दूसरे के साथ विकसित हुई थी, अब उस पल में पूरी तरह से प्रकट हो रही थी।
यात्री ने यह देखा और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसे महसूस हुआ कि वह जो खोज रहा था वह कहीं बाहर नहीं बल्कि उसके सामने ही था। गुल और बुलबुल के बीच का वो सामंजस्यपूर्ण संबंध जो इस पेड़ की शक्ति को जागृत करने के लिए आवश्यक था। उसने कहा, तुम दोनों की शक्ति एक दूसरे में है। तुम्हारी दोस्ती और प्यार ही वह कुंजी है जो इस घाटी को बचा सकती है। थोड़ी देर सोचने के बाद दोनों ने तय किया कि वे उस पेड़ को खोजने के लिए यात्रा पर जाएंगे, क्योंकि वे उस अनजान दुनिया की खोज में थे। रास्ता मुश्किल था, कांटेदार झाड़ियाँ और ऊंची चढ़ाइयाँ थी, लेकिन वे आगे बढ़ते गए। घने जंगलों से होते हुए वे उन नदियों को पार करते गए जो प्राचीन देवताओं के गीतों से गूंज रही थी। उनकी दोस्ती हर कदम के साथ और मजबूत होती गई। गुल और बुलबुल, जो पहले से ही एक दूसरे के संग जीवन जी रही थी, अब उस क्षण में यह समझने लगी कि उनका संबंध न केवल एक साधारण दोस्ती था, बल्कि यह घाटी और उसकी पूरी दुनिया के लिए एक महान ताकत बन सकता था। कई दिनों की यात्रा के बाद वे आखिरकार उस पेड़ तक पहुंच गए। वह एक घाटी में खड़ा था जो नरम चांदनी से नहाई हुई थी और उसकी शाखाएं आकाश तक फैली हुई थी। वे एक साथ खड़े हुए और उनके बीच का सामंजस्य घाटी में गूंजने लगा, जैसे कोई अदृश्य शक्ति धीरे धीरे जाग रही हो। यात्री ने उन्हें बताया कि वे दोनों अपनी अपनी इच्छा व्यक्त करें और पेड़ उसे पूरा करेगा। गुल ने अपनी आंखें बंद की और अपनी इच्छा हवा में फुसफुसाई, जबकि बुलबुल ने अपना गीत गाया जो इतना पवित्र था कि वह समय को भी ठहरता सा लगा। जैसे ही उन्होंने अपनी आंखें खोली, पेड़ चमकने लगा और कुछ अद्भुत हुआ। एक अद्भुत दृश्य सामने आया। वह प्रसिद्ध पेड़, जो पहले बस एक मामूली सा प्रतीत होता था, अब जैसे पूरी घाटी में जीवन का संचार कर रहा था। उसकी शाखाएं आसमान तक फैली हुई थी और उनकी पत्तियां सुनहरी और निसंदेह चमक रही थी। पेड़ के चारों ओर एक आभा थी, जैसे कोई अदृश्य ऊर्जा उसकी जड़ों से लेकर आकाश तक फैल रही है। गुल की पंखुड़ियां पहले से कहीं ज्यादा रंगीन और चमकदार हो गई, जैसे सूरज की किरणें उन पर रुक गई। बुलबुल का गीत, जो पहले केवल सुनने में प्यारा था, अब पूरे घाटी में गूंजने लगा और उसकी आवाज जैसे समय और स्थान की सीमाओं को पार कर रही हो। पेड़ की जादुई शक्ति ने गुल और बुलबुल को कोई बाहरी बदलाव नहीं दिया, बल्कि यह उनके अंदर की गहरी शक्ति को उजागर कर दिया। यह दिखाने लगा कि उनकी असली ताकत न तो बाहरी रूप में थी, न ही किसी बाहरी परिवर्तन में, बल्कि यह उनकी दोस्ती और सामंजस्य में छिपी हुई थी। गुल और बुलबुल की विशिष्टता, उनकी अलग अलग सुंदरताएं और उनकी पूरी तरह से अलग होने के बावजूद एक दूसरे के साथ सामंजस्यपूर्ण रूप से जुड़े रहने की क्षमता ही वह शक्ति थी जो इस पेड़ को और इस घाटी को शक्ति दे रही थी। यात्री, जो अब यह सब देख रहा था, उसकी आंखों में विस्मय और संतोष था। वह समझ गया था कि यह पेड़ केवल एक प्रतीक था। वह प्रतीक था जो यह दिखाता था कि असली जादू किसी चीज को बदलने में नहीं, बल्कि उसे उसकी पूर्णता में स्वीकारने में छिपा होता है। गुल और बुलबुल ने अपने अस्तित्व की शक्ति को पहचाना और महसूस किया कि वे न केवल इस घाटी के लिए बल्कि दुनिया के लिए एक उदाहरण है कि जीवन की असली ताकत दोस्ती, प्रेम और एक दूसरे की विशिष्टता में छिपी होती है। घाटी की हवा अब हल्की और शीतल हो गई और जैसे जैसे गुल और बुलबुल ने अपनी यात्रा शुरू की, घाटी में एक नई ऊर्जा और शांति का संचार हुआ। उन्होंने यह महसूस किया कि उनका प्रेम और दोस्ती केवल उनके बीच की नहीं, बल्कि पूरी प्रकृति की आत्मा से जुड़ी हुई थी। और उसी समय वह बूढ़ा यात्री मुस्कुराया, क्योंकि उसने देखा कि वह जादू जिसे वह ढूंढ रहा था अब उसकी आंखों के सामने था। उस पेड़ की जादुई शक्ति ने उन्हें नहीं बदला, बल्कि यह उनके अस्तित्व को और भी उजागर कर दिया, यह दर्शाते हुए कि उनकी असली ताकत न तो खुद को बदलने में थी, बल्कि एक दूसरे की विशिष्टता को सहेजने में थी। उस दिन के बाद गुल और बुलबुल अपने मैदान में लौट आए। उनकी दोस्ती घाटी में एक किंवदंती बन गई, यह याद दिलाते हुए कि कभी-कभी सबसे शक्तिशाली जादू वह नहीं होता जो हम खोजते हैं, बल्कि वह होता है जो हमारे पास पहले से होता है, एक दूसरे के साथ।